संकल्प बड़ा बेटा ना आपका, जी। कैसा भी हो सब ठीक है। एकदम ठीक है, काफी आराम है। काफ़ी आराम है। उसको तकलीफ क्या थी पहले संकल्प को? एलर्जी की प्रॉब्लम थी। एलर्जी की थी ना? काफ़ी स्नीजिंग होती थी और? नोज रनिंग होती थी, आंखों से पानी बहता था। अच्छा, अभी लेकिन अब ट्रीटमेंट के बाद उसे काफ़ी काफ़ी आराम है। इसको तकलीफ कितने सालों से थी सर्दी खांसी की? 3-4 साल से। 3-4 साल से। लेकिन अभी वेदर चेंज काफ़ी हो रहा है, फिर भी वेदर चेंज होने में भी प्रॉब्लम नहीं। प्रॉब्लम नहीं ना? एकदम बेटर है ना पहले से भी? अच्छा, 4 साल से नहीं, 5 साल से 5 साल से। बीमारी की वजह से इसका क्या क्या तकलीफ हुई थी बीमारी की वजह से इसको? वॉमिटिंग फील हो रही थी और मम्मी से पूछी। अभी सर जो वायरल हुआ हाँ था, अच्छा हाँ उसमें फीवर था सर, बहुत हाई जा रहा था, खांसी हो रही थी। अच्छा, लेकिन बाकी जो रेगुलर जो तकलीफ थी उसकी हाँ, सर्दी regular खांसी वो नहीं हो रही। और नहीं हो रही ना अभी इसको? अच्छा, ये छोटा संकल्प है ना? जी सर। संकल्प क्या तकलीफ थी संकल्प को? Constipation अच्छा, और स्किन प्रॉब्लम। और कैसा है अभी इसका? तो सर कॉन्स्टिपेशन में तो 95% है। आराम है ना अभी? पेट अच्छे से साफ होता है ना पूरा अभी? और स्किन कंप्लीट भी ठीक है ना अभी पूरा? प्रॉब्लम भी 75%। मच बेटर ना? ओके, थैंक यू। अभी हमारी रिकॉर्डिंग चल रही है।